मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा से आई खबर ने पूरे देश को झकझोर दिया है। 14 से ज्यादा मासूम बच्चों की मौत ने हर माता पिता का दिल दहला दिया है। लेकिन असली सिहरन तब हुई जब तमिलनाडु की उस दवा फैक्ट्री की जांच रिपोर्ट सामने आई जिसने ये जहरीला कफ सिरप बनाया था। रिपोर्ट ने जो खुलासे किए हैं वो ना सिर्फ डरावने हैं बल्कि ये भी बताते हैं कि कैसे लापरवाही, भ्रष्टाचार और मानवीय संवेदना की कमी ने जिंदगी को जहर बना दिया। नमस्कार, आदाब, आप देख रहे हैं द हिंदी टॉप और मैं हूं आपके साथ सामिया खान। आज हम आपको दिखाएंगे कि कैसे एक फैक्ट्री ने 350 नियमों की धज्जियां उड़ाकर बच्चों की जिंदगियों से खिलवाड़ किया है और कैसे कफ सिरप जहर में बदल गया। छिंदवाड़ा में हुई इस दर्दनाक हादसे में अब तक 14 से अधिक बच्चों की मौत हो चुकी है। इन सभी की जान उस जहरीले कफ सिरप ने ली जो तमिलनाडु की श्रीसन फार्मा कंपनी में बनाया गया था। अब तमिलनाडु सरकार की 26 पन्नों की रिपोर्ट ने पूरी सच्चाई सामने ला दी है। रिपोर्ट में खुलासा हुआ है कि इस फैक्ट्री ने दवा बनाने के 350 नियमों का उल्लंघन किया, जिनमें से 39 बेहद गंभीर यानी कि क्रिटिकल और 325 बड़े उल्लंघन यानी कि मेजर वायलेशन वाले थे। रिपोर्ट्स के मुताबिक कंपनी में दवाएं बनाने का माहौल इतना गंदा था कि वहां स्वच्छता की कोई व्यवस्था ही नहीं थी। दवा बनाने वाली मशीनें टूटी हुई थी, दीवारों पर जंग लगी थी और हवा की सफाई के लिए कोई सिस्टम नहीं था। यानी जिस जगह दवा बनानी चाहिए थी वहां जहरीले तत्व पल रहे थे। सबसे चौंकाने वाली बात यह थी कि सिरप में 48.6% डायथिलीन ग्लाइकॉल पाया गया। ये वही केमिकल है जो ब्रेक फ्लूइड, पेंट और प्लास्टिक में इस्तेमाल होता है और इंसान के शरीर में पहुंचते ही किडनी फेल कर देता है। डीईजी की थोड़ी सी मात्रा भी जानलेवा साबित हो सकती है। रिपोर्ट्स में यह भी बताया गया कि फैक्ट्री में क्वालिटी चेकिंग विभाग नाम की कोई चीज ही नहीं थी। दवाएं बिना टेस्ट किए सीधे बाजार में भेज दी जाती थी। यहाँ तक कि जो केमिकल इस्तेमाल किए जा रहे थे उन्हें बिना बिल या चालान से खरीदा गया था। जांच में यह भी पता चला कि कंपनी ने 50 किलो प्रोपिलीन ग्लाइकॉल बिना अनुमति के खरीदा था, जबकि इसका रिकॉर्ड कहीं दर्ज ही नहीं था। फैक्ट्री की हालत किसी कबाड़खाने से भी बदतर थी। न वहां साफ पानी का इंतजाम था, न फिल्ट्रेशन सिस्टम था। सिरप तैयार करने के लिए प्लास्टिक पाइप्स का इस्तेमाल किया जा रहा था जो खुद रसायनों से दूषित थे। जिन टैंकों में सिरप रखा जाता था उनमें कीड़े और चूहे तक पाए गए। हवा में न धूल से सुरक्षा थी न कीड़ों से। रिपोर्ट्स में साफ कहा गया कि कंपनी ने दवा उत्पादन के सभी मानकों की अनदेखी की है और सबसे बुनियादी सुरक्षा नियमों का भी पालन नहीं किया गया। इतना ही नहीं, जांच टीम ने यह भी बताया कि फैक्ट्री में काम करने वाले लोगों को कोई उचित ट्रेनिंग नहीं दी गई थी। वो नहीं जानते थे कि केमिकल्स को कैसे हैंडल करना है, कौन सा पदार्थ सुरक्षित है और कौन सा जहर है। कंपनी ने दवा निर्माण के दौरान किसी भी सैंपल की जांच नहीं की, ना ही मरीजों पर इसके साइड इफेक्ट्स की निगरानी करी। यानी ये गुणवत्ता की जांच, न सुरक्षा की गारंटी, सीधा उत्पादन और सीधी बिक्री। तमिलनाडु सरकार की इस रिपोर्ट के बाद फैक्ट्री में उत्पादन पर रोक लगा दी है और राज्य भर में कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप की बिक्री पर प्रतिबंध लगाया गया है। बाजार से स्टॉक हटाने का आदेश दिया गया है। वहीं मध्य प्रदेश ने भी कार्रवाई की है। राज्य के 3 अधिकारियों को सस्पेंड किया गया है, जिनमें ड्रग कंट्रोलर भी शामिल है। डॉक्टर प्रवीण लोनी, जिन्होंने ये सिरप मरीजों को दिया था, उन्हें भी गिरफ्तार किया गया है। पीड़ित परिवारों को 4-4 लाख रुपए का मुआवजा देने की घोषणा भी की गई है। केंद्र सरकार ने भी अब इस पूरे मामले को गंभीरता से लिया है। 6 राज्यों में 19 दवा कंपनियों का रिस्क बेस्ड इंस्पेक्शन शुरू कर दिया गया है। यानी जिन कंपनियों पर शक है उनका अचानक निरीक्षण किया जाएगा। ये पहली बार नहीं है जब भारत में कफ सिरप से मौतें हुई हैं। इससे पहले गाम्बिया, उज्बेकिस्तान और यमन जैसे देशों में भी भारतीय सिरप से बच्चों की जानें गई थी। तब भी रिपोर्ट में यही पाया गया था कि दवा में डीईजी जैसे जहरीली चीजें मिली हुई हैं। इन घटनाओं से एक बड़ा सवाल उठता है कि हमारी दवा इंडस्ट्री में मानवता खत्म हो चुकी है। क्या मुनाफे की दौड़ में जिंदगियों की कोई कीमत ही नहीं रही है? सरकार की जिम्मेदारी कि वो ये सुनिश्चित करें कि कोई भी कंपनी इस तरह की लापरवाही ना करे। अब जरूरत है सख्त लाइसेंसिंग सिस्टम और क्वालिटी मॉनिटरिंग की, ताकि आने वाले समय में कोई भी बच्चा इस तरह की जहरीली दवा का शिकार ना बने। छिंदवाड़ा की इस त्रासदी ने देश को ये सोचने पर मजबूर कर दिया है कि दवा बनाने वाली फैक्ट्रियों में असल में क्या हो रहा है। जो दवा जिंदगी बचाने के लिए बनाई जाती है वही अगर मौत का कारण बन जाए तो इससे बड़ा अपराध कोई नहीं है। आपकी इस पर जो भी राय है हमें कमेंट्स करके जरूर बताइए और ऐसे ही और जानकारी के लिए आप हमारे चैनल द हिंदी टॉप को सब्सक्राइब कर लें। इसके अलावा आप हमें एक्स, फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं।